जब भी ये प्यारा सा बेबी अपने फॉर्म पर आता है तो सारी मुर्गियां इसके पीछे खुशी से दौड़ने लग जाती है, जैसे कोई अपना खास दोस्त आ गया हो। क्योंकि ये बेबी इनके साथ डांस करता है, इनको अपना खुद का खाना खिलाता है और इनके साथ झूले भी लेता है। कभी कभी तो ये सीधे अपने खिलौने वाली ट्रक को ही लेकर आ जाता है, जिसके पीछे मुर्गियां ऐसे दौड़ती है जैसे कह रही है मुझे भी बिठा लो। यहाँ तक कि ये इनको वॉक पर भी लेकर जाते हैं और जब इनका मन करता है तो ये मुर्गी को अपने घर भी लेकर आता है और अपनी छोटी सी गाड़ी में बिठाकर राइड भी देता है।